आपके फेवरेट कंटेंट क्रिएटर कभी नहीं चाहेंगे कि आपको इस वेबसाइट के बारे में पता चले, क्योंकि इस वेबसाइट में आपको मिलेगा सारे वायरल साउंड्स बस एक वेबसाइट के अंदर। तो आओ बताता हूँ मैं कौन सा है। सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है, फिर आपको सर्च करना है माई इंस्टेंस। जो फर्स्ट वेबसाइट आएगा उसको ओपन कर लेना है एंड यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं या फिर आप क्लिक करके सुन सकते हैं। एंड जो भी आपको साउंड चाहिए उसको आप शेयर बटन पे क्लिक करके अच्छे से डाउनलोड कर सकते हैं एंड आपको जहाँ मर्जी वहाँ यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे साउंड्स कॉपीराइट फ्री होते हैं।